हेलो गाइस एंड वेलकम टू अ न्यू वीडियो। दोस्तों, अगर आपके पास एक आईफोन है जिसके अंदर जब आप कॉल करते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप कॉल हो या फिर नॉर्मल सा कॉल हो, उसके अंदर आपको अगर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम आता है, आपका जो कॉल का साउंड है बहुत ज़्यादा लो हो जाता है, आपको ठीक से कुछ सुनाई नहीं देता, तो उसको कैसे फिक्स करना है आज के वीडियो के अंदर उसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जिसको यूज़ करके आप अपने लो साउंड वाले प्रॉब्लम को किसी भी आईफोन के ऊपर फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बेसिक चीज़ से स्टार्ट करते हैं। अगर आप अपने फ़ोन पे कॉल कर रहे होते हैं तो कॉल के टाइम पे भी आप अपने वॉल्यूम बटन्स को यूज़ करके अपने साउंड को ऊपर कर सकते हैं। कुछ लोग उसको ही भूल जाते हैं, तो कॉल साउंड वहाँ से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपने गलती से उसको पूरा लो पे करके रखा है तो आपको साउंड कम आएगा, तो कॉल के टाइम पे आप अपने वॉल्यूम अप बटन को प्रेस कीजिए और इस वाले वॉल्यूम वाले बार को पूरा फिल कर दीजिए। तो इससे भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है। कई लोग इसको भूल जाते हैं। दूसरी चीज़ बता दूं गाइज़, जब आपका फ़ोन साइलेंट में होता है तो कभी कभी ये प्रॉब्लम आती है कि आपको साउंड जो है बहुत ज़्यादा कम आता है। तो अपने साइलेंट वाले स्विच को, जो अलर्ट स्लाइडर होता है, उसको आप साइलेंट से हटा करके कॉल पे बात करें। उसके बाद देखें कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स होती है या फिर नहीं होती है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ सेटिंग्स की। तो सेटिंग्स के लिए सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर एक्सेसिबिलिटी में, और यहाँ पे कुछ बेसिक से सेटिंग्स है जिनको आपको चेक कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी में यहाँ पे ऑडियो विजुअल लिखा हुआ एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, जिस पे आप टैप करेंगे और यहाँ पे आपको नीचे में देखना है कि आपका जो आईफोन का नॉइज़ कैंसलेशन वाला ऑप्शन है ये ऑफ़ कर दीजिए। अगर आपको कॉल में प्रॉब्लम आ रही है तो ये जो ऑप्शन है इसको आप ऑफ़ कर दीजिए। इसके बाद आपको फिर से आना है एक्सेसिबिलिटी के अंदर और यहाँ पे आपको टच वाले ऑप्शन के ऊपर जाना है। यहाँ पे आपको कॉल ऑडियो राउटिंग वाला ऑप्शन दिखता है, इस पर आप जाइए और इसको आप यहाँ पे चेक कर लीजिए कि ये जो ऑप्शन है आपका ऑटोमेटिक पे सेट होना चाहिए। इससे क्या होता है कि आपका जो, अगर आईफोन किसी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्टेड है तो ऑटोमेटिकली आपके साउंड्स वहाँ पे चले जाते हैं। दोस्तों, अब कभी कभी क्या होता है कि आपकी जो नेटवर्क सेटिंग्स होती है उसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। नेटवर्क से रिलेटेड ये प्रॉब्लम होता है, तो इसके लिए आपको आपके फ़ोन के ऊपर नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इसके लिए आपको जाना है जनरल के अंदर। जनरल के अंदर आपको नीचे जाना है रीसेट आईफोन के ऊपर। यहाँ पे आप जैसे ही रीसेट के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। आपको यहाँ पे रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे टैप करना है, अपने नेटवर्क सेटिंग्स को डिफ़ॉल्ट पे रीसेट कर लेना है। तो ये कुछ सेटिंग्स हो जाती है गाइस जिनको आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा कभी कभी स्पीकर्स भी हमारे जो है उनके अंदर डस्ट चला जाता है, तो अपने आईफोन के स्पीकर्स को आप चेक कीजिए कि अगर उनमें डस्ट चला गया है तो उसको आप किसी चीज़ से साफ़ करने का ट्राई कीजिए, ऐसी सर्विस सेंटर में जा करके, या फिर खुद से भी किसी चीज़ से, किसी छोटे ब्रश से आप उसको क्लीन करने का ट्राई कर सकते हैं। ये कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ ट्रिक्स थे गाइस जिनको यूज़ करना है, और इनको यूज़ करने के बाद आपकी जो आईफोन के ऊपर लो साउंड वाली प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। अगर आपके स्पीकर में कोई प्रॉब्लम नहीं आया है तो, अगर आपका इन चीज़ों को करने से भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है तो हो सकता है आपके स्पीकर्स में कुछ प्रॉब्लम आ गया हो। आप सर्विस सेंटर में जा करके एक बार चेक ज़रूर से करवा लें। सो आज के वीडियो के अंदर इतना ही गाइस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर आप चैनल पे नए हैं, ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें।